बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों अरबों दुरूद सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी आले पाक पर। अल्लाह ताला आपको खुश रखे। ले जी, आज बहुत ही सस्ती चीजों से, बहुत ही मुख्तसर चीजों से मैं आपको घर में जोशांदा तैयार करना सिखाऊंगा। जोशांदा बहुत ही जबरदस्त बनेगा, बहुत शानदार बनेगा। बाजार से जो बने बनाए जोशांदे मिलते हैं, आपको वो लेने की कोई जरूरत नहीं है। घर में जोशांदा बनाए, सस्ती चीजों से बनाए और आउटस्टैंडिंग किस्म का बनाए। अगर चेस्ट इन्फेक्शन हो तो घर का जोशांदा यूज करें। इम्यूनिटी वीक हो गई हो, ये घर का जोशांदा यूज करें। निजाम तनफ्फुस की बीमारियां हो तो ये घर का बना हुआ जोशांदा यूज करें। इम्यूनिटी वीक हो गई हो तो घर का बना हुआ जोशांदा यूज करें। मल्टीपल बीमारियां हमला कर रही हो तो ये घर का जोशांदा यूज करें। सर्दियों के जो वायरल इन्फेक्शन हो जाते हैं, स्मोक की जो बीमारी होती है, ये घर का जोशांदा बनाए, इंशाल्लाह ताला बहुत शिफा मिलेगी, बहुत ताकतवर बनता है। जोशांदा वो होना चाहिए जो प्योर हो, खालिस हो और नेचुरल हो, जो दिल को ताकत दे, दिमाग को ताकत दे, आंखों को ताकत दे, फेफड़ों को ताकत दे, निजाम तनफ्फुस के जितनी बीमारियां हैं उनको दूर भगाए, पट्ठों को मजबूत करे, जिगर को मजबूत करे, यानी कि जिस्म के एक एक आर्गन को ठोक करके लगे, उसको कहते हैं जोशांदा। वो जोशांदा मैं आज आपके लिए बनाऊंगा, बहुत कमाल का बनेगा, बहुत डिलीशियस बनेगा। आप इस नई चीज को एंड तक फॉलो फरमाइएगा। आइए रेसिपी की तरफ चलते हैं। ताकतवर जोशांदे की रेसिपी बनाने के लिए 2 चम्मच मैंने लौंग सिपस्तान के लिए हैं। जो लौंग सिपस्तान होता है, ये लसूड़े होते हैं, यानी कि लसूड़ों को जो ड्राई कर लिया जाता है, बहुत कमाल की चीज है। ये गले की खराश के लिए बहुत फायदेमंद है, कब्ज के लिए बहुत फायदेमंद है। अल्लाह ताला ने इसमें बहुत गजाइत रखी है, बहुत फायदेमंद चीज है। निमोनिया के लिए, चेस्ट इन्फेक्शन के लिए, फेफड़ों की बीमारियों के लिए, बलगम के लिए, ये किसी तोहफे से कम नहीं। आजकल जैसे स्मोक आम हो जाती है, फेफड़ों में इन्फेक्शन हो जाता है, अंतड़ियों में इन्फेक्शन हो जाता है, तो लौंग सिपस्तान उसके लिए बहुत कमाल की चीज है। जरियान के लिए, मसाने की गर्मी के लिए कमाल की ये चीज है। इसके अंदर बहुत ज्यादा लेस होती है, ये जोड़ों को, घुटनों को बहुत ताकत देती है। अल्लाह ताला ने इसमें बहुत गजाइत रखी है। लेकिन 2 चमचे मैंने लौंग सिपस्तान के लिए हैं, इनको मैं बिस्मिल्लाह पढ़ के प्लेट के अंदर डाल दूंगा। घर का जोशांदा बनाने के लिए, ताकतवर जोशांदा बनाने के लिए चंद अदद मैंने नाप के पीस लिए हैं। रंग को साफ करते हैं, गले की खराश को जो ऐसे ठीक करते हैं जैसे ठीक करने का हक होता है। खांसी को ये ऐसे दूर भगाते हैं जैसे भगाने का हक होता है। चेस्ट इन्फेक्शन को, गले खराब को ये ऐसे ठीक करते हैं जैसे ठीक करने का हक होता है। आज का जैसे स्मोक की बीमारियां हैं, और ना बहुत ही फायदेमंद चीज है, बहुत ताकतवर चीज है। ये कील छाइयों के लिए, एक्नीस के लिए बहुत कमाल की चीज है। इसमें विटामिन ए और सी भरपूर पाया जाता है, पोटाशियम भरपूर पाया जाता है, कुव्वत मुदाफित को जो बहुत ज्यादा मजबूत बनाते हैं, मैदे के फाल को जो बहुत अच्छा करते हैं, एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, दिमाग की कमजोरी को जो दूर करते हैं। जिन मेरे बहन भाई को खून की कमी रहती है, थके थके रहते हैं, उनकी तबीयत में चिड़चिड़ापन आ जाता है, वो लाजमी ये इस्तेमाल किया करें। ये पट्ठों को बहुत ताकत देते हैं, सांप को बहुत ताकत देते हैं, बहुत ही फायदेमंद चीज है। 11 दाने मैंने उनाब के लिए हैं, इनको भी मैं प्लेट में डाल दूंगा। 1 बाय 1 करके आप सारी चीजों को इकट्ठा करते जाएंगे। 2 चम्मच मैंने सौंफ के लिए हैं। सौंफ के क्या कहने, आंखों को ताकत देने के लिए, दिमाग को मजबूत बनाने के लिए, मैदे को ताकत देने के लिए, गुर्दे मसाने से पथरी को खारिज करने के लिए, पेट की बीमारियों के लिए, तेजाबियत को खत्म करने के लिए, कॉन्स्टिपेशन को खत्म करने के लिए, और खुसूसी चेस्ट इन्फेक्शन को दूर करने के लिए, नजला जुकाम को दूर करने के लिए बहुत कमाल की चीज है। गैस्ट्रो की जितनी प्रॉब्लम है, सौंफ उसको हल कर देती है। अल्लाह ताला ने इसमें बहुत गजाइत रखी है। ये 2 चमचे मैंने सौंफ के लिए हैं, लीजिए सौंफ को भी प्लेट में डाल दूंगा। 1 चम्मच मैंने किशमिश का लिया है। ये पट्ठों को और सांप को बहुत ताकत देती है, कमजोरी को दूर करती है, चेहरे की रंगत को निखारती है, बलगम को जो ऐसे दूर करती है जैसे दूर करने का हक होता है, चेस्ट इन्फेक्शन को दूर करती है, खांसी नजला जुकाम के लिए किशमिश किसी तोहफे से कम नहीं, कब्ज को दूर करती है, दुबले पतले अफराद के लिए ये कमाल की चीज है, जिस्म को ताकत देने के लिए, हड्डियों को मजबूत करने के लिए, दिलो दिमाग को ताकत देने के लिए ये अल्लाह ताला का अजीम तोहफा है। 2 चम्मच मैंने किशमिश के लिए हैं, इसको भी प्लेट में डाल दूंगा। जी 1 चम्मच मैंने खशकाश का लिया है। खशकाश आप जब भी लेंगे और व्हाइट वाली लेंगे, जो ब्लैक वाली खशकाश होती है वो इंसानी सेहत के लिए नहीं अच्छी होती। आप हमेशा व्हाइट खशकाश का यूज किया करें, ये जिस्म को बहुत फायदा देती है।
खशखाश कब्ज के लिए बहुत ही फायदेमंद है। सांस के जितने मसाइल हैं, यानी कि फेफड़ों के जितने मसाइल होते हैं, ये इनको दूर कर देती है। जैसे चेस्ट इन्फेक्शन हो गया, गला खराब हो गया, ये उसके लिए बहुत अच्छी चीज है। अच्छी नींद लाती है, दिल को जो बहुत सेहत देती है, हड्डियों को मजबूत बनाती है, गुर्दों से पथरी को खारिज करती है, असाबी निजाम को जो बहुत मजबूत बनाती है। बहुत कमाल की चीज है। नजर के लिए, दिमाग के लिए, दिल के लिए ये अल्लाह ताला का अजीम तोहफा है। एक चम्मच मैंने खशखाश का लिया है। ले जी बिस्मिल्लाह पढ़ के इसको भी अलहदा से निकाल लेंगे और प्लेट में रख लेंगे। जी आपके सामने मैं सारी तरतीब लगाता जा रहा हूँ और सारी चीजें रखता जा रहा हूँ। आपने एक एक चीज को बहुत ध्यान से नोट फरमाना है। ये बहुत कमाल की चीजें हैं। नहीं जी चंद पीस मैंने मलट्ठी के लिए हैं। मलट्ठी बड़े काम की है। ये मलट्ठी की लकड़े हैं। आप इसको पीस के भी रख सकते हैं, ऐसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये खांसी को, दमे को ऐसे फायदा देती है जैसे फायदा देने का हक होता है। अगर आप ये चाहते हैं कि आप बुढ़ापे को जवानी में पलट दें, बढ़ती उम्र के साथ यानी कि बुढ़ापे के साथ आपके ऊपर ना आए, तो आप चाय के अंदर, कहवे के अंदर लाजिम मलट्ठी का यूज किया करें। ये जरकान के लिए बहुत फायदेमंद है। फेफड़ों के जितने मसाइल हैं ये इनको हल कर देती है। फेफड़ों में इन्फेक्शन हो जाए, चेस्ट इन्फेक्शन हो जाए, मलट्ठी उनके लिए बहुत कमाल की चीज है। पेट की ये सफाई करती है। अल्सर के लिए बहुत फायदेमंद है। नजला जुकाम को और बलगम को ये ऐसे खारिज करती है जैसे खारिज करने का हक होता है। चांद पीस मैंने मलट्ठी के लिए हैं, ये मैं प्लेट में डाल दूंगा। ले जी आधा चमचा मैंने काली मिर्च का लिया है। ये आंखों के मोतिये के लिए, फालिज के लिए, डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए, पेट की दर्द के लिए, रसोली के लिए, जिस्म के अंदर से चिकनाई के खुलियों को खत्म करने के लिए, चर्बी को पगला के दुबला पतला करने के लिए, शुगर के लिए, वाईबादी के लिए, चेस्ट इन्फेक्शन के लिए, नजला जुकाम के लिए अल्लाह ताला का अजीम तोहफा है। आपने जब भी काली मिर्च लेनी है ब्राजील की लेनी है। ये बहुत अच्छी होती है, बहुत कमाल की होती है। ले जी एक चमचा बिस्मिल्लाह पढ़ के काली मिर्च का प्लेट के अंदर डाल देंगे। एक पीस मैंने दालचीनी का लिया है। ये श्रीलंकन दालचीनी है। ये ओरिजिनल होती है। ये आम दालचीनी है जो हमारे आम मिलती है। ये श्रीलंकन थोड़ी सी महंगी होती है। अगर आपके पास ना अवेलेबल हो तो आप इसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। दालचीनी के बहुत फायदे हैं। ये दिल के जितने मराज हैं उनके लिए ये कमाल की चीज है। अल्लाह ताला ने इसमें बहुत अफादियत रखी है, बहुत कमाल की चीज है। ये अल्सर से बचाती है, कुव्वत हाफजा को यानी कि दिमाग को ये बहुत मजबूत बनाती है, कैंसर के खिलाफ ये मुदाफत पैदा करती है, कोलेस्ट्रॉल को कम करती है, पेट के कीड़ों को मारती है। कमाल की आइटम है। ये इसी दालचीनी का मैंने आधा पीस लिया है, ये मैं प्लेट में रख दूंगा। एक चमचा मैंने सूंड का लिया है। ये पिसी हुई अदरक है, बहुत कमाल की चीज है। निजाम के लिए, चर्बी के खात्मे के लिए, शुगर के लिए, ब्लड प्रेशर के लिए, मैदे के अल्सर के लिए, दर्दों के लिए, गोडों के लिए, घुटनों के लिए, चेस्ट इन्फेक्शन के लिए, बलगम के लिए, गले की खराबी के लिए ये अल्लाह ताला का अजीम तोहफा है। एक चमचा सूंड का आप प्लेट के अंदर डाल देंगे। 5 से 6 दाने में लौंग के लिए। लौंग का आप जब भी इस्तेमाल करेंगे ये कैप वाला लेंगे जिसके अंदर कैप बनी होती है। इसके अंदर इसका ऑयल होता है जो इंसानी जिस्म को बहुत फायदा देता है। लौंग नेचुरल एंटीबायोटिक है, मुंह की बदबू को खत्म करता है, खांसी के लिए बहुत अच्छा है, चेस्ट इन्फेक्शन के लिए बहुत अच्छा होता है, दांत की दर्द के लिए बहुत अच्छा होता है, गैस के अमराज से ये निजात देता है, इन्फ्लामेशन को ये दूर करता है, हाजमे को ये बहुत अच्छा करता है, बनाई के लिए ये बहुत अच्छा होता है, दिमाग के लिए ये बहुत अच्छा होता है और अल्सर से निजात देता है। ये अल्लाह ताला की नेमत है, किसी तोहफे से कम नहीं। 4 से 5 लौंग मैं प्लेट के अंदर डाल दूंगा। ये घर का जो शौंदा बनेगा बहुत कमाल का बनेगा, बहुत ताकतवर बनेगा। लीजिए ये घर की हल्दी है। आप घर में हल्दी बनाएं, नेचुरल बनाएं, अल्लाह की नेमत है, किसी तोहफे से कम नहीं। आंतों के इन्फेक्शन के लिए, अंदरूनी इन्फेक्शन के लिए, जोड़ों के दर्दों के लिए, दमे के लिए, चेस्ट इन्फेक्शन के लिए, शरीयानों में रुकावट के लिए, कैंसर के लिए, एसिडिटी के लिए, एंजाइटी के लिए, डिप्रेशन के लिए, आर्थराइटिस के लिए, इसमें पूरे जिस्म में स्वेलिंग हो जाती है और दर्द शुरू हो जाती है। हल्दी उसके लिए किसी तोहफे से कम नहीं। लीजिए हल्दी का मैंने 1 चम्मच लिया है। लीजिए हल्दी को मैं प्लेट में डाल दूंगा। क्या कमाल का जो शानदार बनेगा। लीजिए थोड़े से मैंने बादियान के फूल लिए हैं, जब भी चेस्ट इन्फेक्शन को, जिस्म को बहुत ताकत देते हैं, इम्यूनिटी बढ़ाते हैं, बहुत ही कमाल की चीज है। आज के ताकतवर जो शांदे में जब बादियान का फूल भी जाएगा, जब भी मैं प्लेट में रख रहा हूँ। लीजिए थोड़ा सा मैंने बनफशा लिया है, जो जिस्म को बहुत ताकत देता है, नजला जुकाम के लिए, खांसी के लिए, चेस्ट इन्फेक्शन के लिए, बलगम को खारिज करने के लिए,
ये किसी तोहफे से कम नहीं। आप इसके ऊपर डाल देंगे। ये है घर का जोशांदा, ताकतवर जोशांदा, इम्यूनिटी बढ़ाने वाला जोशांदा, चेस्ट इन्फेक्शन को दूर करने वाला जोशांदा, नजर जुकाम से बचाने वाला जोशांदा, दिमाग को दिल को ताकत देने वाला जोशांदा, हड्डियों को मजबूत करने वाला जोशांदा, मल्टीपल बीमारियों से बचाने वाला जोशांदा, कमाल का जोशांदा, सुपर फिट करने वाला जोशांदा। इन सब चीजों को आप इकट्ठा करके बोतल में पैक करके रख लें। जब आपने जोशांदा बनाना हो, एक चमचा निकाला और जोशांदा तैयार कर लिया। बाजार से जोशांदे लेने की कोई जरूरत नहीं है, आप घर में तैयार करें, नेचुरल तैयार करें। बाजार में पता नहीं क्या डालते हैं। ले लीजिए, हमारा घर का जोशांदा तैयार हो गया है। इसको मैंने बोतल में बंद कर दिया है। आपने घर में जब भी जोशांदा बनाना हो, एक चमचा आप नेचुरल हर्बल का ये जोशांदा यूज करें। बहुत कमाल की चीज है। लीजिए, इसका आप जोशांदा बनाते हैं। जोशांदा बनाने के लिए आगे क्या करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। यह हमारा कमाल का घर का प्योर जोशांदा तैयार है, जो बहुत ही ताकतवर बनता है, बहुत कमाल का बनता है। आप इस तरह इसको तैयार करके रख लें। इंशाल्लाह ताला पूरी सर्दियां आप इन्फेक्शन से बचे रहेंगे, नजला जुकाम से बचे रहेंगे, खांसी से बचे रहेंगे, फेफड़ों की जितनी बीमारियां हैं, सांस की, स्मोक की जितनी बीमारियां हैं, इंशाल्लाह ताला आप उससे बचे रहेंगे। ये कमाल का ताकतवर जोशांदा है। इस हर्बल जोशांदे के साथ आप कमाल का ताकतवर जोशांदा कैसे तैयार करेंगे वो मैं आपको बताता हूँ। चूल्हे की फ्लेम को मैंने मीडियम टू लो कर दिया है। बिस्मिल्लाह पढ़ के 4 गिलास में पानी का डाल दूंगा। घर का नेचुरल जोशांदा, हर्बल जोशांदा, ताकतवर तरीन जोशांदा, इसका 1 चम्मच निकाल के मैं सॉस पैन के अंदर डाल दूंगा। ले जी, आप मीडियम टू लो फ्लेम में इसको अच्छी तरीके से पकाएंगे, इसका अरोमा निकाल देंगे। ये मेरे 4 गिलास पानी के डाले हैं। आप इसको पका पका के 2 गिलास कर देंगे। इसको तकरीबन 15 मिनट लगेंगे। 15 मिनट बाद आपकी खिदमत में हाजिर होता हूँ। जोशांदे को मैंने 15 मिनट के लिए स्टीम कर लिया है। इसको पका पका के मैंने आधा कर दिया है। क्या भीनी भीनी कमाल की खुशबू आ रही है। जी करता है इसको आगे रख के लंबे लंबे सांस लेते जाएं, फेफड़े वगैरह खुल जाएं, सांस की नालियां खुल जाएं। इसको आप साथ पिए भी और साथ इसकी स्टीम भी लें। लीजिए, इसको कपों में डाल के मैं आपकी खिदमत में हाजिर होता हूँ। चूल्हे की फ्लेम को मैं ऑफ कर रहा हूँ। इसकी आप हल्की हल्की स्टीम भी लें, इसको नोश फरमाएं। ये इंशाल्लाह ताला जिस्म को बहुत ताकत देगा। चेस्ट इन्फेक्शन को, खांसी को, नजला जुकाम को ये ऐसे दूर भगाएगा जैसे भगाने का हक होता है। हर्बल जोशांदा बनाया है, बहुत ही ताकतवर बनता है, बहुत कमाल का बनता है। आप चाय की जगह इसका इस्तेमाल शुरू कर दें, इंशाल्लाह ताला बीमारियों से बचे रहेंगे। बहुत कमाल की चीज है। आप इसमें हस्बे ज़ायक़ा शहद भी मिला सकते हैं, गुड़ भी मिला सकते हैं और देसी खंड को भी मिला सकते हैं। इसके अंदर मैंने मलट्ठी भी मिला दी है और किशमिश भी मिला दी है। ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको जो मेरी छोटी सी वीडियो पसंद आई होगी। अगर इस नाचीज की ये छोटी सी एफर्ट आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाजमी लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, घंटी के बटन को लाजमी दबा लीजिएगा ताकि आने वाली नई वीडियो आपको मिलती रहे। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा नेक तमन्नाओं के साथ। अल्लाह ताला आपकी जान और माल में बरकत डाले। अल्लाह हाफिज।